देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर गेम चल रहा होता है। जो भी इस गोल्ड को ढूंढ लेगा उसे आईफोन मिलने वाला होता है। चलिए देखते हैं दोस्तों, आखिर आईफोन किसे मिलने वाला है। सबसे पहले तो चुटकी आती है। अरे वाह दोस्तों, चुटकी ने तो बहुत ही सारे कॉइन जमा कर लिए, लेकिन चुटकी को गोल्ड नहीं मिला। देखिए दोस्तों, उसके बाद तो चंपा आती है और अपने साथ तो बहुत ही बढ़िया हथियार भी लेकर आती है। देखिए दोस्तों, चंपा के तो हथियार से बहुत सारे कॉइन नीचे गिर गए, इसलिए चंपा को भी गोल्ड नहीं मिला। अब आगे देखने से पहले दोस्तों, अगर आप भी अपनी माँ को दिल से प्यार करते होंगे तो प्लीज यार कमेंट में आई लव यू माँ लिख देना और इस वीडियो को एक लाइक कर देना। देखिए दोस्तों, एंड में लड़का बहुत ही आसानी से इस हथियार की मदद से गोल्ड कॉइन को निकाल लेता है और इस चैलेंज को भी जीत जाता है।